जगन्नाथ सांग मैंने लटी खेल खेल सारापर आम जाइलु दोली देखापी। तो दोली देखी देखी जाऊँ गोटे बढ़िया जिनटे देखिलु जोटा हूँ नागिन कन्या बा स्नेक गर्ल। तो आम तो भितर को जाइन जदि आप जाइए भितर कौन हो मत कमेंट कहे। तापर देखो सांग मैंने आम ये देखी ट्रेन दोली। तो देखू देखू डुडू कहला कि मामा मुझे ट्रेन में बसबी से बाबा ये टिकेट काटी देते। तो डुडू आ मोपाई काटी सी बसी ना से काटी ना। देखो सांग मैंने ये आम दोली बसापी सीट्रे चढ़ी चढ़ी उपरको जाऊँ। आप देखिपे डुडू आगे आगे मुझे तो सांग मैंने दोली पाखे पहुँच सारापर सीट देखिए बसी पड़ो आराम से मामा बेटा। तापर डुडू ये मैंने फास्ट टाइम बसुला ना दोली से बहुत खुशी अच्छी बसिकी तो एत हसुला कहतुनि। तो ये बाबा को बाय कर देला। तापर देखो सांग मैंने ट्रेन जो चलला डुडू पूरा चिल्ला खाली आ डुडू खुशी रे एत जोर से चिल्लाउला समस्ते ताकू ही देखुले। तो सांग मैंने दोली रे बसिकी मामा बेटा बहुत एंजॉय करथिलु। ओके बाय बाय फ्रेंड्स। वीडियो भल लगी लाइक से सब्सक्राइब निश्चिंत करेंगे। थैंक यू।